नमस्कार दोस्तों, प्रतापगढ़ एग्रो फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अपनी फार्म का कंस्ट्रक्शन वर्क, बाड़ी की साइज़ और शेल्टर के बारे में विस्तार से बताऊंगा। और जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये फेरोइंग बाड़ा है जो कि गैलरी 5 फीट गैलरी से होते हुए ये 9 केबिन में खुलता है। और इसका साइज़ है 19 बाई 7 फीट। और इसमें लोहे के काम का, वेल्डिंग का काम चल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और ऊपर जो ये आप रॉड देख रहे हैं, इस पे वो कंक्रीट के शेल्टर रहेंगे। ये देखिए वेल्डिंग का काम हो रहा है। और बाकी जो देख रहे हैं 3 केबिन, इसमें फर्श बनने की तैयारी हो रही है। इसमें ईंटा बिछा दिया गया है और अब इसमें फर्श का काम होगा। और आगे जो इधर देख रहे हैं, ये बाड़े के पीछे तालाब है, 6 बिस्वा तालाब। और ये जो बड़े वाले बाड़े हैं, इसकी साइज़ है 10 बाई 20। ये वाला 20 बाई 20 का है, 20 बाई 20। और इसके बगल में जो आप देख रहे हैं वो है 10 बाई 20 का। ये पूरा फार्म का ओवरव्यू है जी। ये वाला बाड़ा जो आप देख रहे हैं, इसके बगल वो है 10 बाई 20 का। सामने आप ऑफिस, स्टोर रूम और मुर्गी